पता है, एक थियरी है, द लास्ट ट्रेन थियरी। कहते हैं जिंदगी में हर इंसान के लिए एक आखिरी ट्रेन जरूर आती है। बस फर्क इतना होता है, कुछ लोग वक्त पर चढ़ जाते हैं और कुछ बस प्लेटफॉर्म पर खड़े रह जाते हैं, ये सोचते हुए कि शायद एक और आ जाएगी। पर सच्चाई ये है, कुछ ट्रेनें दोबारा नहीं आती। कुछ लोग, कुछ मौके एक बार छूट जाए ना, तो उनकी सीटी की आवाज जिंदगी भर दिल में गूंजती रहती है। और अजीब बात यह है